बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। ये देखें जी हेड शॉट, सेकंड हेड शॉट। तो हेड शॉट दो। ये जी डव को हेड शॉट हुई है, वीआईपी हेड शॉट हो गई है। आज हमारे सब बर्ड्स को हेड शॉट कर रहे हैं हम। तो अभी इसको ज़िबा करते हैं। ये नर है उसका, डव का। हेड शॉट। चल आगे है ना बैठा छोटा। ये देखें, ये जी माशाल्लाह स्नाइप को हेड शॉट हुई है। बस बंद कर देते हैं। हाँ ये देखें जी, सामने बगले बैठे हैं 2-4। तो ट्राई करते हैं इंशाल्लाह एक आधे को गिरा लेते हैं हम। ये जी तार पे डब बैठी है तो शॉट लगाते हैं पीछे। आगे जाना हो जाएगा बस। ये जी डव गिर गई है यहाँ पे, हेड शॉट हुई है इससे, सेकंड हेड शॉट हमारी। तो अब इसको रिकवर कर लेते हैं बिस्मिल्लाह करके। ये देखें जी, ये माशाल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। ये देखें जी हेड शॉट, सेकंड हेड शॉट। तो अभी इसको ज़िबा करते हैं और फिर आगे देखते हैं हमें क्या मिलता है। ये देखें जी टर्टल डव माशाल्लाह। डन। हाँ हाँ हेड शॉट दो थे। नहीं नहीं, हाँ ओके। शॉट ये काटते नहीं है। आजा पीछे पीछे आजा।
हेडशॉट हो गई है जी, हेडशॉट। जाओ उठा लो आराम से, आराम से। रुक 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 रुक, पीछे आ जा, चली गई। ठीक है जाओ। ये जी डव को हेडशॉट हुई है, वीआईपी हेडशॉट हो गई है। आज हमारे सब बर्ड्स को हेडशॉट कर रहे हैं हम। तो अभी इसको ज़िबा करते हैं। ये नर है उसका, डव का।